સુરતના કાપોદરામાંથી રમતા રમતા ગુમ થયેલી બાળાનું અપહરણ કરી લઈ જવા અમદાવાદના લીમખેડા પોલીસે બાળાને કારના ચુંગલમાંથી મુક્ત કરાવી છે સુરતના વિસ્તારમાં ઘર પાસે રમતી બે વર્ષની માસુમ બાળા ગુમ થઈ હતી જે મામલે કાપોદરા પોલીસને જાણ થતા કાપોદરા પોલીસે ત્વરિત બાળાના અપહરણનો ગુનો નોંધી ટીમો બનાવી બાળાની શોધખોળ હાથ ધરી હતી તેમાં સીસીટીવી સહિતની તપાસ કરતા આખરે અમદાવાદના લીમખેડાથી બાળાને અપહરણ ચુંગલમાંથી કાપોદરા પોલીસે મુક્ત કરાવી હતી

कापोदरा पुलिस स्टेशन के डी स्टाफ और उनके पी ने एक सर्वेलेंस टीम बनाई और टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस के आधार पर हमने इस पर काफ़ी वर्कआउट किया कल रात पर हमने एसीपी और डीसीपी और पूरी जोन वन की पूरी टीम ने इस पर वर्कआउट करके हमने शोध खोल किया और आ, सारे सीसीटीवी फुटेज एनालाइज किए और उससे हमें पता चला कि दाहोद में आ, एक आदमी उस बच्ची को लेके जा रहा है आ, बस में बैठा के तो उस दाहोद पुलिस के हेल्प का हेल्प लिया हमने वहाँ के एलसीबी टीम को कांटेक्ट किया वहाँ के एसपी साहब को कांटेक्ट किया और उनके हेल्प से और अपनी टीम के इंटेलिजेंस से हमने उस आरोपी को उस बच्ची के साथ दाहोद में एक होटल में हमने उसको अरेस्ट किया वहाँ पे पकड़ा और हमने उस बच्ची और उस आरोपी को हम और उसके पेरेंट्स को हम साथ में यहाँ पर लेके आ रहे हैं आरोपी का नाम है दिनेश दल्लू चारेल इसका धंधा ये करता है सेंटिंग का काम और बापा सीताराम चौक के पास रहता है और इस पर भी हम शोध को लागे कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं कि क्या ऑब्जेक्टिव है इस कर ले जाने का हाल तो अपहरण करना चुंगलमा थी मासूम बेवसनी बाड़े ने मुक्त करवामा कापाडापुर से सफलता मिली छे जनली ने माता-पिता ए पुलिस नो आभार व्यक्त करियो तो ब्यूरो रिपोर्टेंट पर